ਕੰਮ ਹੋਵੇਗਾ ਅੰਧ ਕਰੋ ਦ੍ਰਿਗਵੰਧਨ ਕੋ ਅੱਖਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅੰਧਾ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਜਦ ਕ੍ਰੋਧ ਚੜ੍ਹਦਾ ਤੇ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕ੍ਰੋਧ ਵਕਤੀ ਪਾਗਲਪਨ ਹੈ ਔਰ ਪਾਗਲਪਨ ਅਸਥਾਈ ਕ੍ਰੋਧ ਟਿਕ ਗਿਆ ਕ੍ਰੋਧ ਪੱਕਾ ਪਾਗਲ ਪਾਗਲ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਨਾ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਜਾਣਾ ਕ੍ਰੋਧ ਕਹਿੰਦਾ ਅੰਧਾ ਕਰ ਗਿਆ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਗਿਆਨੀ ਗਿਆਨੀ ਨੇ ਅੰਧਾ ਕਰ ਦੇਗਾ ਅੰਧ ਕਰੋ ਦ੍ਰਿਗਵੰਤਨ ਕੋ ਸ੍ਰੁਤਵੰਤਨ ਕੋ ਬਦਲੋ ਕਰ ਡਾਰੋ ਜਿਹੜੇ ਵਿਚਾਰਕ ਨੇ ਦਾਰਸ਼ਨਿਕ ਨੇ ਪਾਗਲ ਕਰ ਦੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਰਹੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜੇ ਆਪਣੇ ਗਿਆਨ ਦਾ ਮਾਣ ਹੋਵੇਗਾ ਦ੍ਰਿਗਵੰਤਨ ਕੋ ਸੋ ਅਧੀਤ ਕਰੋ ਔਰ ਚਾਤਰ ਕੀ ਮਤ ਦੂਰ ਨਿਵਾਰੋ ਜਿਹੜੇ ਧੀਰਜਵਾਨ ਸਾਬਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਬਰ ਸੰਤੋਖ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਅਧੀਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਬਰ ਤੋੜ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਧੀਰਜ ਰਹਿ ਗਈ ਉਹ ਵੀ ਜਲਦਬਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਇਕਦਮ ਕਾਲੀ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਾਲੀ ਦੇ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਜਿਹੜਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਾ ਯਕੀਨ ਜਾਣੋ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜ਼ਫਰਨਾਮੇ ਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਲਿਖਿਆ ਬਸ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਨੂੰ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੁਛ ਗੁਪਤ ਫਿਰ ਦੋਸੀ ਕੁਛ ਤਰ ਜ਼ਬਾਨ ਕਿ ਸੂਦੀ ਬਵਨ ਕਾਰੇ ਆਏ ਮਨਾ ਐ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਕਿਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਫਿਰ ਦੋਸੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਕਰਨਾ ਸ਼ੈਤਾਨਾਂ ਦਾ ਤੂੰ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੋਚੇ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਸਾਰਾ ਅਨਰਥ ਕੀ ਕਰ ਤੂੰ ਗ੍ਰਾਮਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਪਿਓ ਨੂੰ ਜੇਲ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਸਰਮਦ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਸ਼ਰਮੇ ਤੋਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਧੀਰਜ ਤੋਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਤੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ਰਮੇ ਚ ਨਹੀਂ ਜਦ ਕ੍ਰੋਧ ਚੜੇ ਹੋਏ ਸ਼ਰਮਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਰਿਤਵੰਤਨ ਕੋ ਸੋ ਅਧੀਨ ਕਰੋ ਔਰ ਚਾਤਰ ਕੀ ਮਤ ਦੂਰ ਨਿਵਾਰੋ ਕਿਤਨਾ ਹੀ ਚਲਾਕ ਹੋਵੇ ਕਿਤਨਾ ਹੀ ਚਾਤਰ ਹੋਵੇ ਕਿਤਨਾ ਹੀ ਸਿਆਣਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਕ੍ਰੋਧ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦੀ ਮੱਤ ਹੀ ਘੱਟ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਚਤਰਾਈਆਂ ਉਹਦੀ ਕਰਕੇ ਰੱਖਦੇ ਆ ਐਨ ਮੂਰਖ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਅਗਾਂਹ ਇਹ ਕ੍ਰੋਧ ਕਹਿੰਦਾ ਹਿਤ ਕਾਰਨ ਨਾ ਕਿਥੇ ਕਦਮੋਂ ਜਿਨ ਕਿਨ ਉਹ ਭੀਤਰ ਮੈਂ ਭਗਤਾਰੋ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹਿਰਦੇ ਮੈਂ ਪੈਰ ਰੱਖ ਲੈਣਾ ਉਹ ਆਪਣਾ ਵਿਗੜਦਾ ਹੋਇਆ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਵਿਗੜ ਕ੍ਰੋਧ ਕਰਕੇ ਮੇਰਾ ਹੀ ਨਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਆਤਮ ਕੋਲ ਨਾ ਸੁਣੇ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਪੜਿਓ ਜਿਤ ਲਓ ਫਿਰ ਮਾਨ ਦੇ ਸਾਰੋ ਆਪਣੀ ਸਮੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਣਗੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਜੋ ਪੜਿਆ ਇੱਕ ਛਿੰਦੇ ਚ ਬੁਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲਿਆ ਸਾਰ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਲਿਖਿਆ ਆਪਦੀ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਪਜੇ ਧਰਮ ਵਾਕ ਸਤ ਕਰ ਅੱਤ ਜ਼ਬਾਨ ਤੇ ਸੱਚ ਲਿਆਈਏ ਤੇ ਧਰਮ ਦਾ ਬੂਟਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੋਂ ਧਰਮ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਪਜੇ ਧਰਮ ਵਾਕ ਸਤ ਕਰ ਅੱਤ ਮੈਂ ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਚਲੋ ਕੁਝ ਲਾਭ ਹੈ ਚਲੋ ਮਨੁੱਖ ਬੋਲਦਾ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਲਾਭ ਤੋਂ ਵੀ ਕਈ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਝੂਠ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਝੂਠ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਝੂਠ ਜਿਸ ਤੋਂ ਕੋਈ ਲਾਭ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਝੂਠ ਮਿਥਿਆ ਹੋ ਮਨ ਮਹਿਲ ਉਪਜੇ ਧਰਮ ਵਾਕ ਸਤ ਕਰ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬੋਲੀਏ ਸੱਚ ਧਰਮ ਝੂਠ ਨਾ ਬੋਲੀਏ ਜੋ ਗੁਰੂ ਦੱਸੇ ਜਵਾਬ ਮੁਰੀਦਾਂ ਜੋਲੀਏ ਉਪਜੇ ਧਰਮ ਵਾਕ ਸਤ ਕਰ ਹੱਥ ਦਇਆ ਦਾਨ ਕਰ ਧਰਮ ਵਧੇ ਉਹ ਜੋ ਧਰਮ ਦਾ ਬੂਟਾ ਸੱਚ ਦੇ ਜਾਪ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦਇਆ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਪਰਉਪਕਾਰੀ ਕਿਰਤੀਆਂ ਨਾਲ ਉਹ ਵਧਦਾ ਇਹ ਜਲ ਹੈ ਸਿੰਚਣ ਇਸ ਸਥਿਤ ਧਰਮ ਖਿਮਾ ਕੇ ਸੰਦਾ ਧਰਮ ਦਾ ਬੂਟਾ ਬੜਾ ਕੋਮਲ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਖਿਮਾ ਦੀ ਫੰਬੀ ਨਾਲ ਟਿਕਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜੈਸੇ ਕੋਮਲ ਫੁੱਲਾਂ ਨੂੰ ਬੂਟਿਆਂ ਨੂੰ ਸੋਟੀ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਦੇ ਤੂਫਾਨੀ ਹਵਾ ਵਿੱਚ ਟੁੱਟ ਨਾ ਜਾਣ ਇਸ ਤਿਤ ਧਰਮ ਖਿਮਾ ਕੇ ਸੰਗਾ ਧਰਮ ਕ੍ਰੋਧ ਕਰ ਹੋਤ ਨਿਭਾਉਂਦਾ ਛਿਣ ਮਾਤਰ ਕ੍ਰੋਧ ਕਰੀਏ ਉਹ ਜੋ ਬੀਜ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਧਰਮ ਦਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਣਦੇ ਅਸੀਂ ਐਨ ਜਲ ਕੇ ਖਾਕ ਹੋ ਗਏ ਛਿਣ ਮਾਤਰ ਕ੍ਰੋਧ ਕਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨੇ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਜਪ ਤਪ ਗਿਆ ਕਿਤਨੇ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਬਦਲੀ ਇੱਕ
क्षण मात्र द्रोह करना। परबल धर्म जो शिखर तक नहीं पहुंचया, परमात्मा की प्राप्ति तक ते नहीं पहुंचया, पर जीवन भर धर्म चलता रहा तो बंदे का अंत हो गया। पर धर्म अपने शिखर ते ना पहुंचे हुए तो धर्म जाया नहीं जाता, उसका फल की होंगे, उसका फल सार किताब नहीं दे करते हैं अगे लिखे उन्होंने समय लिखा। तो कहेंगे शुभ कुल जन्म स्वरूप तन भूप भोग आपत है, पंडित वे ही अरोग उन धर्म जान फल सत। कहेंगे प्रथम किसी चंगे घराने उसका उर्वले कर्मों के प्रताप करके जन्म हो गया, जिथे उसको बुनियादी सहूलत भी मिलने परमार्थ दहूलत अध्यात्मक सहूलत इस तरह उन्होंने घर मिलेगा। ऐसे मां बाप, ऐसा संजोग, ऐसा वातावरण। शुभ कुल जन्म स्वरूप तन, तन करके भी खूबसूरत होगा, उसका तन भी प्रभावित करेगा, उसका तन का स्वपन भी कई कम अपने आप कराएगा। शुभ कुल जन्म स्वरूप तन भूप भोग आपत, भूमि पत होगा, बहुत सारी जमीन का मालिक होगा, तरह तरह के पदार्थ उसके काबू च होंगे, आपत विपता तो रहित होगा, उसके लिए कोई विपता भी नहीं होगी, कोई विपता नहीं आएगी, पूर्वले कौन प्रताप करके वो विपता तो भी बचे रहेगा। पंडित वे ही अरोग उन विद्वान होगा, पंडित होगा, धर्म ग्रंथा का ज्ञाता होगा, जीवन और प्रभु की सार होगी, सूझ होगी, समझ होगी। पंडित देही अरोग पुन देही करके अरोग हो कंचन वर्गी देही हो, पंडित देही अरोग पुन धर्म जान फल सत। कहते ये सत फल पूर्वले धर्म है, अगर इस तरह किसी को है तो किसने कुछ पीछे जब तक की तरह गल होती है जब तक करके परमात्मा नहीं मिलेगा, पर जब तक करके अच्छे मां बाप मिल गए हैं, जब तक करके अच्छा घराना मिल गया, जब तक करके तन का स्वपन मिल गए, इसलिए उन प्रताप करके धन संपदा मिल गई, भाग उद्यम लगन में आया, और पिछले उन प्रताप करके ये विद्वान देही करके अरोग है, कोई रोग नहीं। शुभ कुल जन्म स्वरूप तन भूप भोग आपत, पंडित देहि अरोग पुन धर्म जान फल सत। तो जिस धर्म का इतना फल है छिन्न मात्र क्रोध की धर्म नाश हो जाता है, क्रोध इतना फल है, क्रोध इतना भयंकर है। तो एक क्रोध मन रूपी राजे का वजीर आजम है, काम के वारी दुख सुख दरवानी, पाप उन्न दरवाजा, क्रोध प्रधान महाबल रुंदर तय मनमा वासी राजा। इस राजे को भी शस्त्र ने पुल पहन रखे ने, इस राजे ने आप कहने कबुद्ध कमा टोप मम स्वाद सना, टोप मम धाखो कबुद्ध कमाम चढ़ाई, कृष्णा तीर रहे घट भीतर के हो घट लियो न जाए। संजोग पैदी होंगे इस मन रूपी राजे ने कर दी, तरह तरह के स्वाद आ गई, अखां का रस, कन्ना का रस, रसना का रस, नासका का रस, कलड़ी का रस, हर वक्त किसी रस से चाहना, कोई ना कोई रस चाहिए। जी अखां के रस तो वेले हो रहे तो हम जबान का रस चाहिए, हम जबान के रस से वेले हो रहे तो कलड़ी का रस चाहिए, कलड़ी के रस तो वेले हो रहे कन्ना का रस चाहिए, इतों जो वेले हो नाशका का रस चाहिए, इतों वेले हो फिर अखा का रस चाहिए, बस किसी रस च रहना है संजोग। और यह रस मजा रहे अपनी रस में स्वाद सना टोप मम ताको, सिर से टोप है लोहे का संजोग, जो पहले सन के पुराने जो सैनिक मैदान जंग लड़ते सन लोहे का टोप सिर पर रख लेंगे सन ताकि सिर शस्त्र तो बचे, सिख लोग दस्तार के चक्र से जाते लोहे का चक्र, वो मैं इस वास्ते जो वार करे तलवार ना वो चक्कर दे लगे सिर पर ना, और चक्कर लाने का कोई मतलब नहीं,
दस्तार के ऊपर जो चक्कर लौटेगा, जो खिंच के तलवार मारे वो चक्कर देने लगे, जो चक्कर बचा देंगे दस्तार रक्षा कर देंगे। स्वाद सना टोप ममता को कबुद कमान चढ़ाई, पहले विचारा की कुबुद्धि की कमान है। इसके को कृष्णा दे तीर कुबुद कमान चढ़ाई, कृष्णा तीर रहे करती कर एह गड गई हो ना जाके। कबीर कहने ये किला मैथों नहीं जितया जाता, कहता मैं मन वेख के आया बड़ा लंबा पसारा है। तो कबीर कहने जब मैं वापस आया सारा मन का निरीक्षण करके देख के, तो मैं भी सोचा मैं भी कोई सेना बना, मैं भी कोई समर्था दिखावा, मन नाल जान करके कोई अल्लाह जी का दर्द कभी मन नाल झगड़न जाओ तो ये पता चलेगा एक कोई दाऊद पछाड़ गया कुछ भी। जिमें कोई महान वड्डा पहलवान ते पांच साल के बच्चे को चुपके परे छोड़ दे देना, इस तरह यकीन जाना मन साडे कीते हुए कर्मां नूं चुपके परे छोड़ दे। महीना दो महीना जो कुछ कर रहे हैं एक छह महीने चुपके परे हो जाता है, कीती कताई पानी पर। तो कबीर कह रहे सर मैं नहीं कुछ छुटा लिया, जंग जो कर रही तो मैं खुद ही ताकत देख रही है, ताकत देख रही तो मैं गल इतों आरंभ की थी। दूजे की ताकत देखे बिना समझे बिना वे गुत्थम गुत्थम आना यह मूर्ख है, चाहे बाहर चाहे अंदर, चाहे मन न लड़ना चाहे दूजे लड़ना या बाहर लड़ना चाहे अंदर लड़ना, दूजे की ताकत देख लेनी चाहिए। दूजे की ताकत से और ज्यादा ताकत हो लड़न का तरीका करना चाहिए, कम से कम बराबरी भी तो जरूर हो। दूजे की ताकत ना घाटा कर लाए तो फिर मुश्किल है, फिर तो हार ही आ, फिर तो जीत का कोई मतलब नहीं होता। तो खैर मुख्तसर जो है मैं इस तरह कबीर कहते ने मैं मन की ताकत नाप देख बड़ा समर्थ है। तो कहने फिर मैं भी समर्था जुटाने शुरू की थी। ओ केड़ी कौन मुख्तसर को काफी समा हो गया। प्रेम पलीता सुरत हवाई गोला ज्ञान चलाया, ब्रह्म अगन सहजे पर जाली एके चोट से लाया। कहता फिर मैं ज्ञान की टोप लेंगी, ज्ञान तुर्क तरीक जानिए हिंदू वेद पुराण मन समझावन कार नहीं कछुक पढ़िए ज्ञान तरीक है। कुछ ना कुछ तो समझना चाहिए सत्संग के चो धर्म ग्रंथों को अपनाना चाहिए ज्ञान। मैं ज्ञान की टोप नगे किया सुरत की तोप नगे किया, विचार की तोप नगे किया, पिछे पाया मैं ज्ञान का गोला। गोला बिना पलीते नहीं चलता, शायद पुरानिया तोपा फटे चो किसी ने देखिया हो, पलीता हाथ च आता से जरा तोपची आता से ना तोप चलाना का उ पलीता लादा से फिर तोप चलती सी नहीं चलती। भावे मनुख कितना विचारित हो गए कितने ग्रंथां का ज्ञान हो गए, पलीते तो बिना यह ज्ञान कम नहीं करेगा, यह अपनी सोचनी विचार कम नहीं करेगी, यह धर्म ग्रंथां का ज्ञान भी कम नहीं करेगा। जे पलीता नहीं यह गोला नहीं चलेगा। तो पलीता की है प्रेम पलीता, प्रेम है तो ज्ञान कम करेगा नहीं चलेगा, प्रेम है कि अपनी सोचनी कम करेगी वरना नहीं। जो थोड़े बहुत अभ्यासी होंगे उन्होंने पकड़ से गल जरूर आए, प्रेम है तो दान कम करेगा नहीं, प्रेम है ज्ञान कम करेगा वरना नहीं, प्रेम है अपनी सोचनी कम करेगी वरना नहीं, प्रेम है तो रोज गुरुद्वारे आया भी कम करेगा नहीं, प्रेम है तो कीती हुई सेवा फली भूत होगी वरना नहीं। जी मैं मूल से पलीत है, पलीत तो बिना तो कहने चलेगी। प्रेम पलीता सुरत हवाई गोला ज्ञान चलाया, ब्रह्म अगल सहदेव पर